अपना सिंगल डोर हो गया और ये फिक्स गिलास हो गया। ये सिंगल फिक्स है अपना। मैं इसको ओपन करता हूँ और आपको खोल के दिखाता हूँ। आ जाओ। ये रहा, ये अपना डोर है, हाइड्रोलिक सिस्टम है, ये धीरे धीरे जाएगा, तेज से आएगा। और ये अपना क्लोज हो रहा है, पूरा फिक्स ग्लास और डोर के साथ कंप्लीट हो गया। और ये खाली फिक्स ग्लास देखिए